إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأطيعوا الله والرسول ولا تبطلوا أعمالكم وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد أو كما قال عليه الصلاة والسلام ہر طرح کی بڑائی بزرگی برتری حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے بے شمار صلاۃ و سلام ہو سارے انبیاء اور رسل پر بکثرت رحمت للعالمین خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم حاضرین جمعہ و خواتین اسلام میں اور آپ جس دین کے ماننے والے ہیں یہ دنیا کا سب سے مقدس دین ہے سب سے اچھا اور آسان دین ہے اور یہ کامل دین ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی جانب سے ہمیں عطا ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے پیارے رسول کے ذریعے ہمیں عطا کیا ہے یہ اس دین کی نعمت سے بڑھ کر کوئی اور نعمت نہیں ہو سکتی جیسا کہ اللہ نے فرمایا واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا انسانوں میں نے اس دین کو عطا کر کے اپنی نعمت کو مکمل کیا پورا کیا تمام کیا اور تمہارے لیے کوئی طریقہ زندگی منتخب کیا تو وہ دین اسلام ہے اسی لیے قرآن نے ہمیں تعلیم دی کہ لوگوں عقل مندی کا تقاضا یہ ہے رب سے وفاداری کا تقاضا یہ ہے کہ اپنے رب کی بات کو مانو اور رب نے جو رسول کو بھیجا ہے اس کی بات کو مانو اگر اللہ اس کے رسول کی بات کو نہیں مانو گے تو تمہارے اعمال عکارت کر دیے جائیں گے ویسٹ کر دیے جائیں گے برباد کر دیے جائیں گے ولا تبطلوا اعمالکم اپنے اعمال کو ضائع نہ کرو ویسٹ نہ کرو تو معلوم یہ ہوا کہ ہر وہ عمل جو اللہ کی طرف سے ہمیں جس کے کرنے کا حکم دیا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے بتایا وہی ہمارے لیے فائدہ مند اور سود مند ہیں اس سے ہٹ کر ہم اپنی مرضی سے اس دین میں کوئی چیز داخل نہیں کر سکتے نہ اپنے آبا و اجداد کے رسوم اور رواج کو بجا لا سکتے کیونکہ دین ہم کو قطعاً اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہے اور حضرت عائشہ اس حدیث کے راوی ہیں بیان فرماتی ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا جو شخص ہمارے دین اسلام میں کوئی نئی چیز ایجاد کرے وہ دین کا جز نہیں ہے اور وہ عمل قابل رد ہے فہو رد جس کو شرعاً بدعت کہا گیا یعنی مشرک کا کوئی عمل قابل قبول نہیں اسی طرح سے اگر رسول بھی شرک کریں گے تو رسول کا عمل قابل قبول نہیں بتایا گیا لئن اشرکتا لیحبطن عملک اے نبی اگر کسی وجہ سے آپ بھی شرک کریں گے تو آپ کا کوئی عمل قابل قبول نہیں امت تو کجا کہ نبی کے بارے میں کہا گیا کہ اگر آپ بھی شرک میں مبتلا رہیں گے آپ کا کوئی عمل قابل قبول نہیں جب نبی کا عمل قابل قبول نہیں تو امت کا بھی عمل اگر امت نے شرک کیا ہے اس کا نہ نماز قابل قبول نہ روزہ نہ حج کوئی عمل قابل قبول نہیں اور اسی طرح سے بدعت کا معاملہ بھی یہی ہے کہ بدعتی گویا ایک معنی میں گستاخ رسول ہوتا ہے وہ گویا یہ اپنے عمل سے بتا رہا ہے کہ نبی نے نعوذ باللہ دین میں کچھ کمی رکھی اور میں عمل سے بتا دے رہا ہوں کہ ایسا یہ دین ہے نعوذ باللہ من ذالک
हर महीने में देखा जाता है कि अक्सर कोई ना कोई बिदात हिंदुस्तानी मुसलमानों के अंदर पाई जाती है। तकरीबन ये मैं और आप जिस महीने से गुजर रहे हैं शाबानुल मुअज्जम का महीना है, और इस सिलसिले में इस महीने के बारे में जो अहादीस आई हैं अक्सर अहादीस ज़ईफ़ हैं या तो मौजू हैं, या तो ज़ईफ़ हैं या मौजू हैं, जो सेहत के दर्जे तक नहीं पहुंचती हैं। तो शाबान की फजीलत के बारे में एक ही बात याद रखिए इस महीने के अहमियत के बारे में कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के अलावा किसी महीने में नफिल रोज़े ज़्यादा रखते तो शाबान के महीने में रखते। बस ये एक बात सही साबित है सही हदीस से। और हज़रत आयशा फरमाती हैं मेरे जो रमज़ान में कभी यानी एक फितरी तकाजे के तहत रोज़े छूट जाते थे पाँच छः जो भी, तो मैं शाबान में उन रोज़ों की क़ज़ा कर लिया करती थी। बस इससे हट के और कोई ज़्यादा फजीलत वाला महीना नहीं बताया गया इसको। लेकिन आज मौजू अहादीस और ज़ईफ़ अहादीस को इतना फैलाया गया कि शाबान की अज़मत के लिए मुख्तलिफ तरह से लोगों में बातें आम कर दी गई। और बाज़ लोग ये कहते हैं कि ये मुर्दों की ईद का महीना है, बाज़ लोग कहते हैं बड़ों की ईद का महीना है। याद रखिए जो लोग इस दुनिया से चले गए जो नेक हैं, हमारा ईमान ये है जन्नत में एक मुकाम है इल्लीगीन, उनकी रूहें वहाँ रहेंगी। और इसी तरह से जो काफिर मुशरिक मुनाफिक और यानी नाफरमान हैं उनकी रूहें सिज्जीन में रहेंगी जो जहन्नम में एक मुकाम है। वहाँ से रूहें लौटकर सिर्फ क़यामत के दिन ही आएंगी, उससे पहले नहीं। जैसे वैज़ा नफूस ज़ुव्विजत, जबकि यानी मुक्त यानी रूह को जो है जिस्म से मिला दिया जाएगा, सूरह तकवीर में अल्लाह ने उसका तज़किरा किया। इसके अलावा और हमको ये बात नहीं मिलती कि फिर रूहें लौट कर आती हैं दुनिया में। आम तौर पर लोग कहते हैं रूहानी लौट कर आई है, यानी जो गुजर गए इस साल उनकी रूहानी लौट कर आती है। अस्तग़फ़िरुल्लाह, ये अकीदा गलत है सरासर, और इस तरह से हमारा अकीदा नहीं होना चाहिए। बड़ों की ईद, मुर्दों की ईद नाम से कोई ईद ही नहीं है, ना अल्लाह के नबी ने किया ना सहाबा ने किया इस तरह का अमल। और एक जो पंद्रहवीं शाबान के बारे में जो हदीस आती है वो भी ज़ईफ़ है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, कि जब पंद्रहवीं शाबान हो तो लोगों तुम उस दिन का रोज़ा रखो और रात में क़याम करो। ये भी हदीस सनद के अतबार से ज़ईफ़ है। तो मालूम यह हुआ कि असल फजीलत वाली रातें अगर कोई है तो रमज़ान के आखिरी अशरे की रातें हैं, और उसमें भी ताख रातें। और सबसे अहम फजीलत वाली जो रात है वो शब कदर है, शब कदर को तलाश करना है। शब बरात का जो लफ्ज़ है, शब के माने रात, ये फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है, बरात के माने गुनाहों से साफ होने यानी बरी होना। तो ये शब बरात हदीस में कहीं इसका तस्करा नहीं है, ना कोई फ़िका की किताब में हमको इसका सबूत मिलता है। लेकिन देखिए कि कितनी बिदात इस महीने में पाई जाती हैं कि लोग जो है मुख्तलिफ तरह की बिदात और खुराफात करते हैं। आम तौर पर पंद्रहवीं शाबान को देखने में जो चीज़ आती है वो ये कि लोग जो है ख़ास तौर से पंद्रहवीं शाबान आने से पहले कब्रस्तानों को साफ़ किया जाता है, और ख़ास तौर से उसी रात लोग जो है ज़ियारत कब्र के लिए जाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों की ज़ियारत के आदाब बताए, अहकाम भी बताए। आपने एक हदीस में फरमा अला अन्नी क़द नुहीतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूर फ़ज़रूहा फ़इन्नहा तुज़क्किरुल आख़िरा व तुज़हिदुद दुनिया। इब्तिदाए इस्लाम में अल्लाह के नबी ने ज़ियारत कब्र से लोगों को मना किया था, लेकिन जब लोगों के अंदर अकीदे तौहीद अच्छी तरह से यानी रासिख हो गया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को इजाज़त दी कि अलान फ़ज़रूहा, अब तुम ख़बरों की ज़ियारत करो, फ़इन्नहा तुज़क्किरुल आख़िरा। ख़बरों की ज़ियारत से फ़ायदा क्या है, ये तुम्हारी आख़िरत को याद दिलाएगी, ख़बरों की का विज़िट, ख़बरों की ज़ियारत। व तुज़हिदुद दुनिया, और दुनिया की मोहब्बत कम कर देगी। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ये तालीम दी कि लोगों उज़्कुरु कसरा तहाज़िमिल लज़्ज़ात यानी अलमौत, कसरत से अपनी मौत को याद करो, और क्योंकि ये तुम्हारी नफसानी ख्वाहिशात को तोड़ने वाली है, कुचलने वाली चीज़ है।
और एक जगह बताया गया कफा बिल मौत ही वाइदा, यानी आदमी के लिए मौत की याद काफ़ी है उसकी अपनी इस्लाह के लिए। यानी हमको जो है ज़्यारत कब्र के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ तालीमात दिए हैं, तो उसकी रोशनी में ज़्यारत कब्र, उलमा ने कहा कि तीन तरह की ज़्यारत कब्र आज पाई जाती है लोगों में। एक है ज़्यारत सुन्नी या ज़्यारत सही तौर से ज़्यारत सुन्नत के मुताबिक, जिसमें एक रुपया भी खर्च नहीं होता, एक रुपया भी खर्च नहीं होता, ना फूल ले जाना है ना चादर ले जाना है, सीधा साधा कब्रस्तान जाना है और जाकर यानी दुआ पढ़ना है, अस्सलामु अलैकुम या अहले अल-कुबूर अंतुम सलफना वनहनु बिल असर व इन्ना इंशाअल्लाह बिकुम लाहिकून, बस यही दुआ सारे यानी अहले कब्र के लिए, आए कब्रस्तान में रहने वाले ईमान वालों अल्लाह की रहमतें उसकी सलामती उसकी बरकत तुम पर नाजिल हो, अंतुम सलफना तुम हमसे पहले आ गए, वनहनु बिल असर और हम तुम्हारे पीछे आ रहे, वहीं ना इंशाअल्लाह बिकुम लाहिकून, इंशाअल्लाह हम तुमसे मुलाकात करें मिल जाएंगे, यग़फिरुल्लाहु लना व लकुम, अल्लाह हमारे तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर दे। ये कब्रों की ज़्यारत की दुआ बताई गई। एक और दुआ है अस्सलामु अलैकुम या अहले दियारिल मोमिनीन, दो तीन दुआएं आई हैं हदीस में, लेकिन इसमें एक रुपया भी खर्च करना नहीं है, ना फूल ले जाना है ना चादर ले जाना है ना कब्र को धोना है, कुछ नहीं है। अब देखिए कई कब्रस्तानों की सफाई हो रही है और कई कब्रों को जो है पुख्ता जो बनाया गया उसका उस पर कलर हो रहा है, पेंट किया जा रहा है, क्योंकि 15वीं शाबान आ रही है। इसके लिए याद रखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के की तरफ जो चीज़ मंसूब है वो भी रिवायत सनद के अतबार से ज़यीफ़ है कि एक मरतबा हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने देखा अपने हुजरे में कि अल्लाह के रसूल नहीं है, तो आपको ढूंढते हुए निकल गई, देखा कि बकी के पास आप हैं और वहाँ दुआ कर रहे हैं, यानी अहले बकी के लिए, बकी में जो तदफीन यानी मदफून है साहबा उनके हक़ में दुआएं मगफिरत करते ठहरे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हज़रत आयशा फौरी वहाँ से आ गई और अपने हुजरे में रही। याद रखिए यह हदीस सनद के अतबार से ये भी ज़यीफ़ है, अगर 15वीं शाबान को ज़्यारत करना रहता मुस्तकिल तो अल्लाह के रसूल हर साल करने जाते, लेकिन ये एक मरतबा का वाक़िया है। और हमसे ज़्यादा प्यारे रसूल की एक एक सुन्नत पर अमल करने वाले फ़िदा होने वाले सहाबा इकराम हैं। खुदाया मुझे बताइए कि हज़रत अबू बकर ने अपने दौरे खिलाफत में कभी भी ऐसा अमल नहीं किया, हज़रत उमर ने नहीं किया, हज़रत उस्मान ने नहीं किया, हज़रत अली ने नहीं किया। तो ये अमल अल्लाह के नबी से जो एक मरतबा साबित है वो भी सही नहीं है बताया जाता। अगर सही भी मान लिया जाए तो कुछ चीज़ें कसाए से नबी में से हैं, नबी के लिए ख़ास है वो चीज़ें, उसमें से हो सकता है उस रात बता दिया गया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आप जाकर मरहूमिन के लिए मगफिरत करें, लेकिन आपने उम्मत को हुक्म नहीं दिया कि जो है ऐसा अमल करो 15वीं शाबान को। देखा जाता है कि जगह जगह यानी कब्रस्तानों पर लाइट लगा दी जाती है और उससे पहले कब्र को और पुख्ता बना दिया जाता संगे मरमर के ज़रिए, बस जगह देखा गया और बस जगह कलर किया जाता और लाइटिंग लगाई जाती है ख़ास तौर से, हालांकि ये सब बिदात है खुराफात है, इसका दीन से कोई लेना देना नहीं है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया, खबरों को पुख्ता बनाने से मना किया, इसी से शिर्क का दरवाज़ा खुलता है, इसी से शिर्क का दरवाज़ा। एक मौके पर अल्लाह के नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को हुक्म दिया, ऐ अली जितनी कब्रें पुख्ता हैं उन सबको ज़मीन दोस्त कर दो, ज़मीन के लेवल में कर दो और कोई कब्र पुख्ती ना रहे। तो हज़रत अली इस काम के लिए मुकर्रर किए गए और उन्होंने सारी कब्रों को जो पक्की थी ज़मींदोज किया। तो मालूम यह हुआ कि कब्रों को पुख्ती बनाना और कब्रों का तवाफ़ करना, कब्रों को धोना और उसका जो है उस पर खुशबू वगैरह लगाना, ये सब गैर इस्लामी अमल है। उस पर चादरें चढ़ाना इस्लाम से इसका 1% भी ताल्लुक़ नहीं है, यह गैर मुस्लिमों का तरीक़ा है। हम देखते हैं कि ईसाई तबका जो है यानी कब्रों को पक्की बनाता है और उस पर गुलदस्ता वगैरह रखता है, ये इस्लाम इसकी कतन इसकी इजाज़त नहीं देता है। तो ज़ियारत अल-क़ुबूर के जो तीन तरीक़े बताए गए, एक तरीक़ा है ज़ियारत सुन्नी यानी सुन्नत के ऐन मुताबिक, और एक है ज़ियारत बिदाई यानी
लोगों ने बना रखा है अपनी तरफ से, दुआ तो पढ़ते नहीं, उसके बजाय फूल लेके जाते या तो चादर लेके जाते, और मकसद ये है कि फूल के ज़रिए यानी मरहूम को आराम पहुँचे। और गिलाफ चढ़ाया जाता है, याद रखिए ना गिलाफ चढ़ाना है ना फूल, उसके लिए एक दलील ली जाती है कि एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो कब्रों पर से गुज़र रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक गए और रुक कर एक छोटी सी डाली ली और उसके दो टुकड़े किए और दोनों कब्रों पर लगा दिया आपने, और आपने सहाबा से कहा वमा युअज़्ज़िबानी फ़ी कबीरिन, इन दोनों कब्रों में अज़ाब जो हो रहा है बहुत बड़े गुनाह की वजह से नहीं, शिर्क वगैरह की वजह से नहीं, बल्कि एक शख्स जो पेशाब के छींटों से बेहतियाती बरतता था और दूसरा शख्स चुगली करता था ज़्यादा, इस वजह से दोनों कब्रों में अज़ाब दिया जा रहा। तो मैंने इन दोनों कब्रों पर जो दो डालियाँ लगा दी है ताकि इनके कब्र के अज़ाब में तख़फ़ीफ़ हो जब तक कि ये सूख ना जाए। ये ख़सायस नबी में से हैं, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो खसूसियात हैं और वो नबी का मुबारक हाथ, और प्यारे नबी ने कभी भी ये नहीं फरमाया कि फूल चढ़ाओ कब्र पर, हाँ, या चादर चढ़ाओ या चादर एक गुल चढ़ाओ, कभी भी कोई हदीस में नहीं फरमाया गया। आज भी हम देखते हैं बकी का जो कब्रस्तान है जहाँ हज़ारों सहाबा आराम फरमा रहे हैं, लेकिन किसी सहाबी की खबर पर ना चादर है ना फूल है ना कुछ है। यहाँ देखा जा रहा है कि हम बड़ी बड़ी खबरें औलिया अल्लाह की बनाई जा रही हैं और उस पर चादर चढ़ाया जा रहा और उस पर खुशबू लगाया जा रहा, उसका उरस किया जा रहा, मुख्तलिफ तरह के काम जो शिर्क तक इंसान आदमी को पहुँचा देते हैं। और जो मुशरिक रहेगा उसकी ना नमाज कबूल, ना रोज़ा कबूल, ना हज, ना ज़कात, कोई अमल कबूल नहीं। फ़हबित आमालुहुम यानी फ़ला नुकीम लहु यौमल क़ियामत वज़ना, मुशरिक का कोई अमल अल्लाह ताला कबूल नहीं करेगा, उसके सारे आमाल खैर को अकारत कर देगा अल्लाह ताला, वेस्ट कर देंगे और क़ियामत के दिन उनकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी उनके आमाल की, मुशरिक के। तो ये देखा जा रहा है कि लोग खबरों का तवाफ़ कर रहे हैं, खबरों को बोसा दे रहे हैं औलिया अल्लाह के, खबरों को धो रहे हैं और खबरों पर जो खुशबू लगा रहे हैं, ये सरासर गैर इस्लामी अमल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से दुआ की थी कि अल्लाहुम्मा ला तजअल क़ब्री ईदन, अल्लाह मेरी कब्र को खुशी की जगह ना बना, उरस और मेले की जगह ना बना। अल्लाहुम्मा ला तजअल क़ब्री वसनन, अल्लाह मेरी कब्र को इबादत की जगह ना बना। इस रूए ज़मीन पर अगर कोई मुक़दस खबर है तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर है, लेकिन इसके बावजूद प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से दुआ की। और अल्लाह ने नबी की कब्र की कैसे हिफाजत की देख सकते हैं आप, कोई झुक भी नहीं सकता उधर आपके कब्र शरीफ की तरफ। तो मालूम यह हुआ ये सब क्या है, बिदात और खुराफात है, और बाज़ आमाल आदमी को शिर्क के दर्जे तक पहुँचा देते हैं। तो इसीलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया इय्याकुम वल गुलू, लोगो तुम गुलू करने से बचो, यानी हद से ज़्यादा कोई भी गुलू करना जायज़ नहीं है। फ़इन्नहु हलक मन काना क़ब्लकुम, तुमसे पहले जो कौमें हलाक और बर्बाद हुई हैं यही गुलू की वजह से। इत्तख़ज़ू क़ुबूर अंबियाहिम मसाजिद, उन्होंने अपने नबियों की खबरों को सजदे की जगह बना लिया। तो आज देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर इन सारे खुराफात से अल्हम्दुलिल्लाह महफूज है। जब नबी की खबर पे सजदा नहीं किया जा सकता, नबी की खबर पे चादर गुल नहीं हो सकती, ना कोई और चादर चढ़ाई जा सकती, तो दूसरों की खबर पे कैसे, जब नबी की खबर का तवाफ़ नहीं किया जाता तो दूसरों की खबर पे कैसे तवाफ़ किया जाए। ये सब जो है शिर्क है, हराम है और इस्लाम में कतन जायज़ नहीं। आप देखिए मस्जिद नबी में ख़वातीन को इजाज़त है आने की, लेकिन नबी की कब्र के पास, नबी की कब्र की ज़ियारत कोई औरत नहीं कर सकती है। क्यों? अल्लाह के रसूल ने आखिरी वक्त लानत फरमाई, लअनल्लाहु ज़व्वारातिल क़ुबूर, अल्लाह की लानत हो यानी अल्लाह की रहमत दूर हो जाए ऐसी औरतों से जो खबरों की विज़िट करती हैं, खबरों की ज़ियारत करती हैं। आज देखिए जितने आस्थाने हैं, जितने औलिया अल्लाह की खबरें हैं, वो तकरीबन औरतों से भरी पड़ी हैं। मर्द तो कम है, ज़्यादा ख़वातीन हैं वहाँ पर, और वहाँ जाकर मिन्नत मुरादें और मुख्तलिफ तरह की इबादतें, हाँ इबादत के अकसाम बजा लाती हैं, खबरों का तवाफ़ करना और खबरों को सजदा करना, खबरों पर चादरें चढ़ाना, ये सब हराम है। और अहले कब्र से जो है दुआ करना, दुआ कराना, ये सब गैर इस्लामी अमल है। तो ज़ियारत बिदाई यही है, और ज़ियारत बिदाई में ये भी है कि अल्लाह हम फलां बुज़ुर्ग के तुफ़ैल से तेरे से दुआ मांग रहे हैं, उनके कब्र पे ठहर के ऐसा बोलना जायज़ नहीं है, हराम है। हाँ
یہ کر سکتے، اے اللہ یہ جو صاحب قبر ہے ان کے عذاب میں کا تخفیف کر دے، ان کے عذاب کو ختم کر دے، ان کے درجات کو بلند فرما، یہ دعا کر سکتے ان کے حق میں، نہ کہ ان سے مانگا جائے ان کے طفیل وغیرہ سے۔ اور اسی طرح سے ہے زیارت شرکی۔ علماء نے زیارت کی تین قسمیں بتائی ہیں کہ زیارت سنی، زیارت بدعی اور زیارت شرکی۔ زیارت شرکی میں کیا ہے کہ قبر کو سجدہ کرنا، قبر کو سجدہ کرنا، قبر کو بوسہ لینا، یہ بھی جائز نہیں ہے۔ صرف دنیا میں ایک ہی پتھر ہے، وہ ہے حجر اسود، اس کو بوسہ لینے کا اللہ کے نبی سے وہ عمل ثابت ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ طواف کر رہے ہیں، دوران طواف حجر اسود کو بوسہ لیتے ہوئے کہا، اے حجر اسود میں جانتا ہوں تو ایک پتھر ہے، نہ فائدہ دے سکتا نہ نقصان پہنچا سکتا، میں نے میرے نبی کو تجھے تقبیل بوسہ لیتے ہوئے دیکھا ہے، ہاں اس لیے میں تجھے بوسہ دے رہا ہوں۔ لہذا معلوم یہ ہوا کہ صرف وہ ایک ہی پتھر ہے جس کا بوسہ لینا ہے، اس کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں ہے۔ کسی بھی ولی کی خبر ہو یا کچھ بھی ہو، اس کا بوسہ لینا جائز نہیں ہے، حرام ہے۔ اور اسی طرح سے جو ہے صرف کعبۃ اللہ کا طواف کرنا جائز ہے، اس کے کعبے کے علاوہ کسی اور جگہ کا طواف کرنا حرام ہے۔ اور صرف کعبۃ اللہ کے اوپر غلاف چڑھا جائے گا، اور اس کے علاوہ کسی خبر وغیرہ پر غلاف چڑھانا یہ بھی حرام ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ لوگوں، بھوکے کو کھانا کھلاؤ، پیاسے کو پانی پلاؤ، ننگے کو کپڑا پہناؤ، یہ دین ہے، یہ شریعت ہے۔ یہ ایک پتھر کے اوپر آپ جو ہے غلاف چڑھا رہے اور خوش ہے کہ مودی نے بھیجا، فلاں نے بھیجا، فلاں نے بھیجا غلاف، اور ہماری قیادت بڑی عجیب ہے، بیوقوف، بڑے شوق سے فوٹو لے کے اخبار میں ڈالتے، دیکھو فلاں لیڈر نے جو ہے اجمیر کو جو ہے غلاف بھیجا۔ یہ کوئی کامیابی کی دلیل نہیں ہے، اور اس سے کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے، نہ امت مسلمہ کا ایک پیسے کا فائدہ، نہ اسلام کا کچھ فائدہ ہے۔ تو ہم کو چاہیے کہ زیارت کی جو پہلی قسم ہے زیارت سنی، اسی کو اپنائیں، سنت کے عین مطابق زیارت کریں۔ اور زیارت کا عین مقصد کیا بتایا گیا؟ ہمارے اندر آخرت کی تیاری کا جذبہ ہو، عمل کو خالص کریں ہم اللہ کے لیے، اور یہ سمجھیں کہ ایک نہ ایک دن مجھے بھی اس گھڑے کے اندر آنا ہے، تو یقیناً ہمارے اعمال میں سدھار ہوگا انشاءاللہ۔ یہ ہمارے زندگیوں میں بے دینی، بدعملی کی وجہ ہی کیا ہے؟ دنیا کی بیجا محبت، دنیا کی بیجا محبت، جس کی وجہ سے ہم جو ہے یعنی موت کی تیاری نہیں کر رہے، موت کی تمنا بڑے اس سے کر رہے تھے، ذرا مصیبت آ گئی، اللہ موت بھی نہیں دے رہا بھائی، یہ بولتے ہیں ہم۔ قرآن نے موت کی تمنا کرنے کا حکم نہیں دیا، موت کی تیاری کرنے کا حکم دیا۔ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو تقوی کو اپناؤ، تم میں سے ہر آدمی دیکھے کہ آنے والے کل کے لیے اس نے کیا تیاری کر رکھا ہے، اور آنے والا کل کیا ہے؟ قیامت کا دن ہے۔ لہذا ہم سب سے اہم چیز اپنے عقیدے کو درست کریں، اللہ پر کامل اعتماد، یقین، اور عبادت کے سارے اقسام اللہ کے لیے خاص ہیں، کوئی ولی کے لیے، کوئی نبی کے لیے قطن عبادت کی کوئی قسم بھی نہ کریں، اور جو کرے گا وہ شرک کر رہا ہے، اور مشرک کا انجام دنیا میں بھی بدترین ہے اور آخرت میں بھی۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت کم لوگ اسلام پر قائم ہیں، اکثر مسلمان، نام تو مسلمان ہے لیکن کام پورے شرکیاں ہیں۔ اگر آپ 15ویں شعبان کو جاگنا ہی چاہتے ہیں تو اپنے حساب سے جتنا عبادت کرنا ہے کر لیجئے اور سو جائیے، رات پوری جگنے کی رات بول کے مشہور کرنا، اور روڈوں پر گھومنا فل یعنی اسپیڈ سے، بائک چلانا، ہارن مار لیتے جانا، آج کل نوجوانوں کا جو مشغلہ بن گیا، یہ قطعاً اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ اور مشہور ہے کہ اس رات صلاۃ تسبیح پڑھی جائے، یہ بھی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے، صلاۃ تسبیح کبھی بھی پڑھی جا سکتی ہے، اور باجماعت اللہ کے نبی نے نہ کبھی پڑھایا نہ صحابہ نے کبھی پڑھایا۔ اور اسی طرح سے تقریر سننا اور بڑے بڑے جلسے کرنا، جلسے شب برات، اس کے لیے مقررین کو بلا رہے، یو پی سے، بہار سے، بنگال سے، کیا حیدرآباد میں علماء نہیں ہیں؟ اور یاد رکھیے دین پھیلتا ہے علماء ربانی سے، اور دین برباد ہوتا ہے علماء سو سے، بدترین علماء جو پیٹ پالو ہیں ان سے جو ہے یہ دین خراب ہوتا ہے۔ تو آج کتنے ایسے ہیں علماء سو جو خود گمراہ ہو رہے ہیں، ذلو و اذلو، خود گمراہ ہوئے، انسانیت کو گمراہ کر رہے ہیں یہ لوگ۔ تو ایسے لوگوں سے چوکنا رہنا ہے جو ہمارے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے والے ہیں۔ اور ہم لوگوں کو بتائیں کہ دیکھیے
ये बड़ों की ईद मुर्दों की ईद नहीं है, और ईद जितनी भी है दीन के वक्त होती है, और वो भी साल में सिर्फ दो ईदें हैं, ईद उल फितर, ईद उल अज़हा, और वो भी दीन के वक्त है। और अक्सर रात के वक्त जो ईदें हैं वो गैर मुस्लिमों की हैं, उसमें शैतानियत बहुत ज़्यादा होती है। रात के अंधेरे में शराब पीना, नाच गाना, लूट खसोट, हाँ डाका डालना, चीख पुकारा करना, देखते हैं हम गैर मुस्लिमों की जो फेस्टिवल्स हैं हमारे सामने, अक्सर उनकी ईदें शाम में ही होती हैं। और हमारा ये ईमान है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी ये नहीं बताया कि मुर्दों की ईद है, बड़ों की ईद है। लोगों का हाल ये है कि मगरिब से पहले कुछ पका कर जानिमाज बिछा के खाना वगैरह रख देते, और उस पर फातिहा और अलग अलग तरह के काम करते, अस्तग़फिरुल्लाह, जिसका दिन से कोई सबूत नहीं मिलता। और अकीदा ये है कि रूहानी आकर बैठ जाती और वो खा के जाने के बाद हम उनका बचावा खाएंगे, ये अकीदा रखना गलत है। और फिर वो जाते नहीं, बैठ जाते, अब उनको भगाने के लिए आतिशबाजी, पटाखे छोड़े जाते। बहुत अफसोस की बात है, छोटे छोटे बच्चे पटाखे फोड़ते उस रात, जायज़ नहीं है। तो ज़ियारत कब्र कभी भी की जा सकती है, कोई रुकावट नहीं है, और उस पर एक रुपया भी खर्च नहीं होता। याद रखिए, सुन्नत पर अमल करने में इज्जत है, सहूलत है, बरकत है, रहमत है, और नजात है इंशाअल्लाह जहन्नम की आग से, सुन्नत पर अमल करने में। इसकी जो ज़िद है बिदअत, बिदअत पर अमल करने में नुकसान है, बर्बादी है और ज़िल्लत है, और इसी तरह से जो है जहन्नम का अज़ाब उसका बिदअती का मुकद्दर है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन मैं हौज़े कौसर पर रहूँगा और मेरी उम्मत को पहचान लूँगा कि मेरी उम्मत के वज़ू के आज़ा चमक रहे होंगे, खुश हो जाऊँगा। तो वो एक जमात आएगी, एक बड़ी तादाद में रहेगी, मैं समझ जाऊँगा हाँ ये मेरे उम्मती है। उस दरमियान हज़रत जिब्राइल एक पर्दा डाल लेंगे, तो प्यारे रसूल फरमाएंगे आने दो मेरे उम्मती हैं। हज़रत जिब्राइल कहेंगे या रसूलल्लाह, ये वो उम्मती हैं जिन्होंने आपकी ज़िंदगी के बाद दीन में नए नए काम ईजाद किया इन्होंने, और ख़ुद गुमराह हुए, लोगों को भी गुमराह किया। लिहाजा यानी बिदात और खुराफात के मौजूद हैं ये, इस पर अमल करते थे बिदात और खुराफात पर, सुन्नत को छोड़ दिया इन्होंने। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे बदनसीबों के बारे में बदवा देंगे मैदान हशर में, सोहकन सोहकन, दूरी हो इनके लिए, दूरी हो इनके लिए, लिमन गैर आबादी दीना, जिसने मेरे बाद मेरे दीन को बदल रखा था, मेरी लाइवी शरीयत को इन्होंने बदल रखा था। तो मालूम यह हुआ कि हमारे लिए मुकद्दस रात एक ही रात है, वो है शब कदर। शब कदर ही में फ़ैसले होते हैं, शब बरात में कोई फ़ैसला नहीं होता। कुरान मजीद में शब कदर ही को यानी नुज़ुल कुरान की रात बताया गया, और एक जगह लैलत मुबारक कहा गया शब कदर को, पंद्रहवीं रात को नहीं कहा गया। बाज़ लोग कहते हैं सूरह दुखान की आयत का हवाला देकर लैलत मुबारक से मुराद पंद्रहवीं शाबान, वो गलत दलील है, वो सही नहीं है। उम्मत का इत्तेफाक है शब कदर ही लैलत मुबारक है, और शब कदर ही असल इबादत की रात है। लेकिन हमारे पास ये भी रात तकरीरों की नज़र हो गई। याद रखिए, ताक रातों में तकरीरें करना और तकरीरें सुन लेते बैठना ये दीन नहीं है, इबादत करना दीन है, कुरान की तिलावत करना और कुरान को पढ़ते रहना ये दीन है। लेकिन आज हमारे पास भी ये एक बिदत आ गई कि बस पूरी रात तकरीरें चलते रहती। याद रखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी कोई ताक रात में ना तकरीरें की, ना सहाबा ने किया तकरीरें। तो हमको अपने अमल को बदलना है, हमको चाहिए कि हम इबादत करें जितना हमसे हो सकता है शब कदर में। शब कदर हमारे लिए अहम है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब कदर को ढूंढने के लिए आखिरी 10 रातें खुद जागते, पूरे आखिरी अशरे की, रमज़ान के आखिरी अशरे की खुद जागते, घर वालों को जगाते। तो हमारा भी अमल यही होना चाहिए। लेकिन हालत ये है हमारी कि हम गैर ज़रूरी चीज़ों पर बड़ी मेहनत करते, जो मसनून चीज़ें उस पर मेहनत नहीं करते। शब बारात, शब मेराज, इतना जागते लोग बड़े अहतमाम के साथ, जगह जगह तकरीरें हो रही, चीख पुकारा हो रहा है, हाँ सलाम पढ़ा जा रहा चीख चीख कर। याद रखिए, दीन नहीं है, जहालत है ये, जहालत। मा आताकुम रसूल, रसूल तुमको जो दिए ले लो, वमा नहाकुम अन्हु फन्तहु, जो दिए नहीं और जिससे मना किया उससे रुक जाओ। ये बिदात और खुराफात आज जो हमारे समाज में आ गए हैं और हम उस पर अमल कर रहे हैं, जिसकी वजह से मुख्तलिफ़ तरह की आफतों और मुसीबतों से हमारा माशरा घिरा हुआ है। अगर हम सुन्नत पर अमल करेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत आएगी, अल्लाह की बरकतें हम पर नाजिल होगी इंशाअल्लाह। तो हम इन बिदात और खुराफात से नफरत करें, खुद बचें, अपने समाज को बचाएं,
اور بتائیں کہ اصل تاخراتیں شب قدر کے لیے ہیں، وہاں پر وہاں جا کر عبادت کرنا ہے۔ یہ شب برات وغیرہ کے بارے میں اتنا لوگوں نے غلو کیا کہ تین مرتبہ سورہ یاسین پڑھنا، ایک مرتبہ درازی عمر کے لیے، ایک مرتبہ روزے میں برکت کے لیے، ایک مرتبہ جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے، کیا من گھڑت باتیں ہیں استغفر اللہ، جس کا کوئی حدیث سے ثبوت نہیں ملتا۔ اور ایک بدعتی عالم کہہ رہا ہے، دیکھو یہ لوگ ہر چیز کو ضعیف حدیث بولتے، اب میں ضعیف ہو گیا، کیا میرے کو میری اولاد نکال کے پھینک دی اور جو ہے میرے کو عزت دی؟ استغفر اللہ، کیسے جاہل علماء ہیں یہ علماء سو۔ حدیث میں ضعیف کا مطلب یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی درمیان میں راوی صحیح نہیں رہے گا، تبھی ضعیف کہا جائے گا اس کو۔ یعنی اصول حدیث میں ضعیف الگ ہے اور یہ اردو کا ضعیف الگ ہے، دونوں میں فرق ہے، لیکن لوگوں کو کیسے گمراہ کرتے ہیں۔ دیکھیے علماء سو خود گمراہ ہوتے ہیں، عوام الناس کو گمراہ کرتے ہیں۔ تو یاد رکھیے شب قدر ہی اصل یعنی عبادت کی رات ہے، اور ان راہ یعنی شب معراج، شب برات، اس میں اللہ کے نبی سے نہ جاگنا ثابت ہے نہ کوئی خاص عمل ثابت ہے، لہذا ہم کو چاہیے کہ ہم ان چیزوں سے رک جائیں جو بدعت اور خرافات والی ہیں، خود رکھیں، لوگوں کو بھی روکیں۔ اور زیارت قبر کبھی بھی کی جا سکتی ہے، پرٹیکولر یہی رات سنت سمجھ کر کرنا درست نہیں ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ ہم کو چاہیے کہ زیارت قبر کی نیت سے جب جائیں تو اس کا اثر بھی لیں، لیکن آج دیکھا جا رہا ہے کہ قبرستان میں کے لیے جا رہے ہیں پھول لے کر، ہنسی مذاق کرتے ہوئے، عجیب طرح کا حال ہے، اور اس سے کوئی اثر بھی نہیں لے رہے ہیں۔ اللہ کے رسول نے جو طریقہ بتایا وہی ہمارے لیے قیامت تک کے لیے بہترین دلیل ہے، اور وہی مستند چیز ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس دنیا میں جب تک کے رکھے خالص دین اسلام پر رکھے، شرک بدعات اور خرافات سے اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے، اور جب تک اللہ ہم کو دنیا میں رکھے ایمان پر، اسلام پر رکھے، خاتمہ ہو تو اس حال میں ہو کہ اللہ ہم سے خوش ہو جائے، اللہ ہم سے راضی ہو اور ہم اللہ سے راضی ہوں، آمین۔ یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جبار کریم ملک بر رحیم رب حلیم۔